तो माशाल्लाह आपके सामने देख सकते हो दोस्तों, लाइव मंजर है। 18 जुलाई का फुल जो है तोड़म ताड़ के लेके बारिश हो रही है। और अभी मैं मौजूद हूँ निजाम गेट के पास में। आप देख सकते हो किस तरह जो है फुल बारिश हो रही है। सुबह फजर से लेके बारिश हो रही है। अभी जो है 2 से 3 घंटा कंटिन्यू हो चुका है। और इस तरह जो है पहाड़ों से पानी बह के आता है। जब बारिश खत्म होती है तो ये पानी वगैरह सब खत्म हो जाता था। तो जो भी भाई अजमेर शरीफ आना चाहता है, इसी कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। वीडियो शेयर कर देना, हमारे पेज को फॉलो करना, लाइक करना। और जो भी भाई अजमेर शरीफ जो आ रखे उनको भी कोई दिक्कत या परेशानी की बात नहीं है। बारिश खत्म होती ही मौसम वगैरह साफ हो जाता है, ये पानी वगैरह बहना वगैरह सब साफ हो जाता है। तो बेफिक्र हो, टेंशन ना लो।